एक आदमी मर्सिडीज के शोरूम में गया, गाड़ी ली, खरीदी नई की नई, और लेके गया, और 5 किलोमीटर जाने के बाद बंद हो गई। तो उसने फोन किया, अरे ये तो बंद हो गई, तुम्हारी मर्सिडीज है, इसकी तो इज्जत खराब हो गई। नहीं नहीं सर, आप कौन सी वाली गाड़ी लेके गए हो, थोड़ा बोनेट खोल के देखो। बोनेट खोला, और इसमें तो इंजन ही नहीं है। हैं, अरे सर आप गलत वाले ले गए, उसमें तो इंजन ही नहीं है, आप वापस आओ, दूसरी लेके जाओ। तो उसने बोला, साला ये 5 किलोमीटर कैसे आई? कि सर इतनी तो मर्सिडीज की इज्जत है, 5 किलोमीटर तो बिना इंजन के भी चली जाती है।